कि पूरे शिव परिवार ने मिलकर गाया है रुद्राष्टक। मैंने मानस रुद्राष्टक की कोई कथा में उल्लेख जो दादा ने मुझे समझाया था, वो कहा था कि एक बंद दुर्गा ने गाया है, पार्वती ने रुद्राष्टक वो दुर्गा राग में गाया था, आखिर में भैरवी में गाया गया था, आखिरी पद आठ राग भी मैंने उस समय कहा था, लेकिन उसमें संशोधन जरूरी है, मैं फिर वो मेरी क्लिपिंग सुनूंगा। और मैंने मुझे बताया गया एक बार हम कोशिश करें, मैंने तो आसमान से भी सहज बात की, मैंने कहा मैं तुम्हें बता दूंगा बेटा कि किस खंड को किस राग में तू अच्छे ढंग से कर पाएगा। एक ऐसा रिकॉर्डिंग करके अष्टक आठ राग में गाया, उसमें चंद्रमा ने चंद्र कौश में गाया, चंद्र का चांद एक खंड यमन में गाया था, शिव दरबार का मुख्य कायमी सदस्य नंदी ने राग दरबार में गाया था एक। यस, शेषनाग का दलपटा किया और भगवान के कंठ में शेषनाग है, उसने एक अपने विशिष्ट राग में गायन किया था और स्वयं गंगा भी बाकी नहीं रही, गंगधारा ने अपना एक राग छेड़ दिया था, सब ने गाया। भगवान शंकर को हुआ कि मैं मुख्य आदमी, मैं क्यों रह जाऊं, लेकिन बोले आपका तो गाया जा रहा है, आप कहां आपकी स्तुति करें, बोले मुझे हो रहा। तो दो तीन बार गले पर शंकर ने हाथ डाला, जैसे कोई गायक अपना गला ठीक करता है, महादेव ने कहा, तब गले में जो नीलकंठ था, विष था, उसने कहा आप बोलो मुझे गा, और एक टुकड़ा शंकर ने जो पिया था, जो अमृत बन गया था विश्व के लिए, उसी ने एक राग गाया था, ऐसे आठ रागों में ये ऐसा सिलेक्ट करेंगे किसके पास कौन राग गवाना। लेकिन दादा ने इतना कह दिया था कि बेटा भूलना मत, इस शिव परिवार के आठ सदस्यों ने रुद्राष्टक मिलकर गया, एक भी जाने खो आपता था, सर उठाए एक एक पार्ट उठाए, फिर नंदी को कहा अब तू उठा, और तुरंत वो दरबारी में ले लेता, नंदी के बाद वो कहता अब तेरी बारी, जैसे एक के एक बाद आठ में आखिर में भैरवी में गा करके रुद्राष्टक पूरा किया। निराकार ओंकार मूलम पुरी, निर्वाण रूप
जानामि, क्या भुसंडी का गुरु ने गाया था, हे महादेव। गुजराती में कहू तो महादेव जनु कयू करे, एवो साधु जिसकी कही महादेव मान ले। उसने कहा न जानामि योगम जपम नैव पूजा, न योग जानता न जप जानता न तेरी पूजा जानता। न जानामि योगम जपम नैव पूजा, न तो हम सदा सर्वदा शंभुतुभ्यम। तो क्या कर सकते हो, आपन नमामीश शंभो, बेआत्म माथु और कुछ नहीं। रुद्राष्टकमिदं प्रोक्तं विप्रेण हरतोषये, ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शंभो प्रसीद।